بسم الرحمن على رسوله الكريم السلام عليكم प्यारे दोस्तों मेंफ़े चैनल में आपको खुश आमदीद मेरा नाम मोहम्मद एहसानल सजात है और सिलसिला सीरत नबी सल्हस की इस वीडियो में हम रसूल सल्हस के अमजद हज़रत इब्राहीम के कुछ हालात जानेंगे इसके अलावा जिन जिन ममालिक में उन्होंने सफ़र किए उसका जोग्राफ़िया भी देखेंगे इससे पिछली वीडियो में हमने अरब मुस्तारबा की तफसील शुरू की थी और सबसे पहले हजरत इब्राहीम के शजर नसब के बारे में बात की थी और आदम से हज़रत इब्राहीम तक की उन्नीस पुश्तों को सरसरी तौर पर देखा था जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी उनके लिए उस वीडियो का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है तो आइए अब अपने मौजू की तरफ आते हैं दोस्तों सौ हज़रत इब्राहीम की जाए पैदाइश के बारे में मुख्तलि अकवाल हैं तोरात के मुताबिक हज़रत इब्राहीम जुनूबी इराक़ के शहर उर्म में पैदा हुए और इनकी पैदाइश तकरीबन दो हज़ार साल कबल मसीह में हुई दो सो उर् सुमेरी तहजीब का एक कदीम शहर था सुमेरी तहजीब जनूबी इराक की कदीम तरीन और दुनिया की अवलिन तहजीबों में से एक है इस तहजीब का ये शहर बाबिल से तकरीबन 140 मील जनूब मशरक में और दरियाए फराज से 10 मील के फ़ासले पर आबाद था आज के जदीद इराक़ में इसके खंडरात नासरिया शहर से जनूब मगरब की तरफ तकरीबन 16 किलोमीटर के फ़ासले पर पाए जाते हैं इसके अलावा एक और कौल के मुताबिक हज़रत इब्राहीम बाबिल की सरज़मीन में पैदा हुए जो सल्तनत बाबिल और कल्दानी सल्तनत का दारकूमत था चार हज़ार साल कबल मसीह की तहरीरों में इस शहर का तस्कर मौजूद है उस वक्त यहाँ बुध प्रस्सी का दौर दौरा था और बादशाह नमरूद की हुकूमत थी नबूत मिलने के बाद हज़रत इब्राहिम इब्राहीम ने वक्त के बादशाह और अपनी कौम को अल्लाह की तरफ बुलाया और बुध प्रस्सी से रोका जिस पर उन्हें एक धहती आग में डाला गया जो अल्लाह के हुक्म से हज़रत इब्राहिम का कुछ भी ना बिगाड़ सकी और आप इस इम्तहान में सुरखरू हो गए उसके बाद आपने इस इलाके से हजरत फरमा ली और अलज़ीरा के शुमाल मगरब में वाक़ शहर हर्रान तशरीफ ले गए इस सफ़र में आपके साथ आपकी जौजा हजरत सारा और भतीजे हजरत लूत असलम और उनकी बीवी भी शामिल थे दो सौ माजी में हर्रान या हरान मुल्क शाम की हदूद में था आज कल ये तुर्की के जनूब में दरियाए फ्रुरा की माविन नदी नहर बलीग के करीब वाक़ है इस शहर के लोग भी उस वक्त बुतप्रस्ती में मुबतला थे बल्कि उस वक्त रुए ज़मीन पर जो लोग भी आबाद थे सब के सब काफिर थे सिवाय हजरत इब्राहीम उनकी बीवी हजरत सारा और भतीजे हजरत लूत सलाम के हजरत इब्राहीम ही वो शख्स हैं जिनके ज़रिए अल्लाह फितनों और शुरू को ज़ायल किया और जलालत और गुमराही को मिटाया इनको अल्लाह ने बचपन ही से रुशद हिदायत अता फरमाई थी और अपना रसूल मुंतखब कर लिया था और दोस्त और खलील भी बना लिया था जैसा कि अल्लाह ताला ने सूरह अंबिया की आयत नंबर इक्यावन में फरमाया وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ जिसका तर्जुमा ये है और हमने इब्राहिम सलाम को पहले ही से हिदायत दी थी और हम उनके हाल से वाकिफ थे और इसी तरह सूरह निसा की आयत नंबर 125 में फरमाया सौ पच्चीस में फरमाया और अल्लाह ताला ने सलाम को अपना दोस्त बनाया था दोस्तों हजरत इब्राहिम आल्लाम और इनकी कौम का कुरान पाक में और भी मुख्तल मकाम पर तस्करा है लेकिन मैं इस वक्त उन वाकत की तफसील में नहीं जाऊँगा। हरान में कुछ अरसा क्याम करने के बाद आप हिजरत करके हलब के रास्ते से शाम के इलाके का नान तशरीफ ले गए यह इलाका फलस्तीन के वस्ती खत में फैला हुआ है आपके हमरा आपके भतीजे लूतम भी थे फिर जब इस इलाके में कहत पड़ा तो आप मिस्र तशरीफ लेंगे मिसर के बादशाह को मालूम हुआ तो उसने हज़रत सारा को बुरे इरादे से अपने दरबार में बुलाया जिस पर अल्लाह ताला ने आप की मदद फरमाई और बादशाह मजबूरन अपने इरादे से बाज रहा और हजरत सारा को बमा एक खादमा के वापस कर दिया दोस्तों वो खादमा हजरत हाजरा थी जिनके बतन से बाद में हजरत इसमाईल आम पैदा हुए मिसर में कुछ अरसा क़याम के बाद हज़रत इब्राहीम अपने भतीजे हज़रत लूतम के साथ वापस जनूबी फ़लस्तिन आ गए फिर इतफाक़ राय से दोनों अलग अलग रहने लगे हज़रत लूतम बुहरे मुर्दार जिसे बुहरे लूत भी कहा जाता है के जुनूब में सदूम शहर में आबाद हुए उस जमाने में ये शहर उमुल बिलात कहलाता था लेकिन इसके बासी फासफ़ो फाजिर और काफिर लोग थे और सीरत वरदार में तमाम दुनिया से बदतर थे ये लोग राहगीरों को लूटते अपनी मजालस महाफिल में सरेम गलीज़ और बेहुदा हरकतें करते और कोई बुराई करने से बाज न आते इन्होंने अपने नबी हज़रत लूत लूतम की नाफ़रमानी की जिसके सबब इन पर अल्लाह ताला का आज़ाब नाजिर हुआ और उसकी सूरत ये बनी कि इनकी बस्तियों को तहबाला कर दिया गया और पे दर पे पत्थर बरसाए गए और इन्हें हलाक कर दिया गया इसके मुकाबले में हज़रत इब्राहीमाम बर सब के मकाम पर जिसकी बिगड़ी हुई शक्ल अंग्रेज़ी में बेशीबा है फरोकश हुए बिर सब फलस्तान के बड़े और कदीम तरीन शहरों में से एक है जो आजकल सहरा नकब का मरकजी शहर है नकब मकबूज़ा फ़लस्तीन के जनूब में एक सहराई या नीम सहराई इलाका है जिसकी हदूद जुनूब में खलीज वकबा तक है बर अरबी में कुएं को कहते हैं जबकि सब का मानी साथ है लिहाजा बेर सब का एक मानी सात का कुआं है और दूसरा मानी अहद या हलफ का कुआं भी है बहरहाल इसकी तफ़ील में यहाँ नहीं जाऊँगा काफ़ी अरसे बाद यहाँ से हज़रत इब्राहीम अपनी दूसरी बीवी हजरत हाजरा के साथ मक्का मुकरमा गए उनके साथ उनका शीर ख़्वार बच्चा हजरत इस्माईल आम इस भी थे मक्का मुकरमा उस वक्त गैर आबाद था हज़रत इब्राहीम उनको इस गया आबादी में अल्लाह के हुक्म से छोड़कर वापस फलस्तीन चले गए मक्का में ज़मजम का चश्मा जारी होने का वाक़ पेश आया और फिर यहाँ बनो जुरम आकर आबाद हो गए हजरत इब्राहीम के इस सफ़र के अलावा भी तारीख में आपका कम अज़ कम तीन मरतबा मक् का सफ़र करना मौजूद है वल्लम दो सौ हजरत इब्राहीम फलस्ती ही में फौत हुए और अल खलील में मदफून हुए अल खलील शहर को आजकल हिब्रोम भी कहा जाता है और ये मगरबी किनारे यानी वेस्ट बैंक का सबसे बड़ा शहर है जबकि मगरबी किनारे से मुराद दरियाए उर्दन का मगरबी किनारा है 1948 में जब यहूदियों ने फलस्तन में इसराइल के नाम से एक अलग रियासत का ऐलान किया तो फ़लस्तान की मुस्लिम आबादी को गजा और दरियाए उर्दन के मगरबी किनारे की तरफ धकेलना शुरू कर दिया था दोस्तों दरियाए उर्दन या नहर उर्दन जिसके नाम पर मुल्क के उर्दन का नाम रखा गया तिबरिया की झील से जुनूब की तरफ बहता हुआ बहरा मरदार में आकर गिरता है इस दरिया से मुतसिल मगरबी इलाका जिस पर इसराइल उस वक्त कब्जा न कर सका उर्फ आम में मगरबी किनारा मशहूर हो गया जिसे अंग्रेजी में वेस्ट बैंक कहते हैं बाद में गासिब इसराइलीओं ने इस खत्े पर भी कब्जा कर लिया इस खत्े का सबसे बड़ा शहर अल-खलील या हिब्र है और मशहूर है कि यहाँ हज़रत इब्राहीम हज़रत इसहाक इसहाक़ल हज़रत याकूब और हजरत यूसुफ यूसफ़ल की हैं। हजरत सारा और हज़रत हाजरा के अलावा हज़रत इब्राहीम ने एक खातून खतूरा से भी शादी फरमाई जिससे आपके कई लड़के हुए जिन में एक मदियन भी था इसी मदियन के नाम पर खलीज अकबा से मुतसिल साहिली इलाक़ा मदियन मशहूर हुआ और इन्हीं अहल मदियन की तरफ बाद में हज़रत शुब्ल को नबी मबूस किया गया दोस्तों इसके साथ ही मैं आज की वीडियो का अख्ताम करता हूँ इससे अगली वीडियो में इनशाला हम इसमाइल आल्लाम और उनकी नस्ल के बारे में बात करेंगे क्योंकि इन्हीं की नस्ल में अदनान है जो अदनानी अरबों के जद्दमजद जद्ध हैं उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको इसमें किसी किस्म की कोई कमी महसूस हुई या आप इस बारे में कोई बेहतरी की राय देना चाहते हो तो कमेंट में ज़रूर इससे आगाह कीजिएगा मैं आपका मशगूल रहूँगा दोस्तों इस वीडियो को दूसरों तक पहुंचाने के लिए शेयर ज़रूर कीजिएगा और जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मजदीद वीडियोस से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ अल्लाम वरमि वर्का